तो हेलो दोस्तों, भाई का बर्थडे है। भाई आज हैप्पी बर्थडे विश कर दो भाई कमेंट में। और भाई इसको भाई केक चाहिए भाई। ये केक के बदले भाई ये क्या कर रहा है भाई, जूस दे रहा है भाई। अरे भाई केक दे दे भाई इस बच्चे को। तो भाई ये देखो भाई फेंक दिया इसकी प्लेट फेंक दी भाई। अब देखना भाई क्या करता है भाई ये देखिए दोस्तों। अब यार इसने इसको भाई इसको अब भाई ये देखो भाई केक देने जा रहा है भाई इसको। ये देखिए दोस्तों भाई, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक और वीडियो।